हेलो गाइस, कैसे हैं आप सभी लोग। गाइस, आज हमें काम मिला है इस ट्रैक्टर में मिट्टी डालकर हमें रोड के उस पार लेके जाना है। तो इस ट्रैक्टर में मिट्टी डालते हैं हम और लेके चलते हैं। इसको फुल भर लेंगे। ये मिट्टी डाल ली हमने और डाल लेंगे। तो मिट्टी डाल ली है। अब ट्रैक्टर को स्टार्ट करते हैं और लेके चलते हैं ट्रैक्टर को। ये क्या हुआ? हमारा ट्रैक्टर तो ओवरलोड हो गया है, फंस गया है। ट्रैक्टर नहीं निकल पा रहा। ट्रैक्टर तो पूरा जोर लगा रहा है लेकिन नहीं निकल पा रहा। बहुत कोशिश कर रहे हैं लेकिन ट्रैक्टर नहीं निकल पा रहा। अब क्या करें? अब इसके लिए हेल्प चाहिएगी। दूसरी गाड़ी हमें बुलानी पड़ेगी इसके लिए। तो दूसरी गाड़ी को बुलाते हैं और फिर मिलते हैं। तो हम यहाँ पर एक बड़ी गाड़ी लेके आ गए हैं और इसे ट्रैक्टर के साथ टोचन करेंगे और फिर लेके चलते हैं इसे। तो पहले यहाँ से हम इसे निकाल लेते हैं, तो टोचन करते हैं इसके लिए। तो हमने ट्रैक्टर के साथ टोचन कर लिया है। अब इस गाड़ी को स्टार्ट करते हैं और ट्रैक्टर को भी स्टार्ट करते हैं जल्दी से और लेके चलते हैं। पहले यहाँ से इसे निकाल लेते हैं। ट्रैक्टर फंस चुका है। ट्रैक्टर भी पूरा जोर लगा रहा है और ये गाड़ी भी जोर लगा रही है। तो फाइनली हमारा ट्रैक्टर निकल चुका है। अब इसे लेके चलते हैं। तो पहुंच गए हम अपनी लोकेशन पे। इसे बैक करके लगाते हैं। अब यहाँ पर हमारे को मिट्टी डालनी है, तो इसको जल्दी से उठाते हैं और मिट्टी डालते हैं। मिशन कंप्लीट। वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो।